हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों, अगर आपके पास है रियलमी मोबाइल और आप बात करते समय आपको भी आता है एक अजीब तरह का साउंड, तो उसका सोल्यूशन आज हम आपको देने जा रहे हैं। साउंड जैसे कि आपको जब कंप्यूटर चला रहे होते हो उसमें आपको एरर नोटिफिकेशन जो आता है, वहाँ पर जो साउंड आता है ठीक उसी प्रकार का आपको यहाँ पर भी साउंड सुनाई पड़ता है। तो उस जो इरिटेटिंग साउंड है उसको बंद करने का एक सोल्यूशन हम आपके लिए लेकर आए हैं। लेकिन उसके पहले आपको कुछ और सोल्यूशन टिप्स जो दिया हुआ है इस मोबाइल में वो बताते हैं। आप realme.net पर विजिट कर लीजिएगा और सबसे नीचे जाके सपोर्ट में सेलेक्ट कीजिए। अगर आपके पास यहाँ पर फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन दिया हुआ है, ट्रबल शूटिंग के बारे में दिया हुआ है। ट्रबल शूटिंग में आपको अगर ये प्रॉब्लम है पावर चार्जिंग बैटरी को लेकर, अगर आपका फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है या तो ब्लैक कलर का कोई स्पॉट हुआ है मोबाइल स्क्रीन पर, तो इसके लिए आप यहाँ से देखिए कुछ सोल्यूशन यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। ये सब उसके पहले आप करके देख लीजिए अगर इस तरह का कोई इशू है तो। अगर आपके मोबाइल में इशू ये जैसे कि आपका मोबाइल खुद से ही स्विच ऑफ हो जाता है, तो इसके लिए आप यहाँ पर सिलेक्ट कीजिए और यहाँ से आपको कुछ सोल्यूशन आपको मिल रहा है, ये सब आप करके देख सकते हैं। और तीसरा आपके पास जो है वो अगर मोबाइल आपका चार्ज नहीं हो रहा है, अगर चार्ज हो रहा है तो स्लोली हो रहा है, तो इसके लिए आप यहाँ सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से आप देख सकते हैं कुछ टिप्स के बारे में। यहाँ टिप्स दिया हुआ है, ये सब आप करके देख सकते हैं। अगर आपका मोबाइल हीट हो जाता है तो आप उसको जल्दी से कूल कैसे कर सकते हैं, इसके लिए आप यहाँ से टिप्स कुछ देख लीजिए। यहाँ पर दिया हुआ है, जैसे पहले दिया हुआ कि फ़ोन का जो केस है कवर आप हटा दीजिए, कुछ इस तरह का जो आपको दिया हुआ ये सब तो आप देख लीजिएगा। लेकिन अगर आपके पास नोटिफिकेशन कंटिन्यूसली जो साउंड इरिटेटिंग साउंड आप मोबाइल पर जब बात कर रहे हो उसमें आपको सुनाई देता है तो आपको बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग लगता है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये इसलिए होता है क्योंकि जब आप बात कर रहे होते हो और आपका डेटा ऑन रहता है तो उस समय नोटिफिकेशन आते रहता है। नोटिफिकेशन आने के कारण वो आपको आवाज़ सुनाई पड़ता है। इसके लिए आप क्या कीजिएगा, अपना मोबाइल डेटा को बंद कर दीजिएगा, उसके बाद बात कीजिएगा। अब चेक कीजिएगा कि आपको ये नोटिफिकेशन जो साउंड आता है वो नहीं आएगा। उसके बाद आप क्या कीजिए कि एक बार फिर से ऑन करके आप बात कीजिए और कोई मैसेज आएगा तो आप नोटिस करके देखिएगा, उसमें आपको ये कंटिन्यूसली आवाज़ सुनाई पड़ेगा। ये आप चेक करके एक बार देख सकते हैं। ये मैंने करके देखा है, उसके बाद ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, आशा है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी।